الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم. آج کی تراویح میں 18واں پارہ پڑھا گیا، جو سورۃ المومنون، سورۃ النور اور سورۃ الفرقان کے ابتدائی حصے پر مشتمل ہے. درس کے لیے میں نے سورۃ النور کی آیات کا انتخاب کیا ہے. سورۃ النور ایک ایسی سورت ہے جس میں تفصیل کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے معاشرتی مضامین بیان کیے ہیں کہ سماج اور معاشرے کو اخلاقی برائیوں سے کیسے پاک کیا جا سکتا ہے. چنانچہ زنا کے حوالے سے جتنے احکام ہیں، مسائل ہیں، اس کی تفصیلات زیادہ تر اسی سورۃ النور میں ہمیں ملتی ہیں. میں نے جو آیتیں پڑھی ہیں درس کے لیے، جن آیات کا انتخاب کیا ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالی نے کچھ اہم تعلیمات دی ہیں، جن تعلیمات کا اس وقت لحاظ رکھنا پڑتا ہے جب ہم دوسروں کے گھروں کو جاتے ہیں. اگر ان تعلیمات کا لحاظ ہم نہ رکھیں تو بڑی شرمندگی اٹھانی پڑتی ہے، بڑی رسوائی ہوتی ہے، کبھی اپنی کبھی گھر والے کی. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلہا. جب بھی کسی کے گھر جانا ہو، کیا آداب ہیں جن کا لحاظ رکھنا ہے؟ چاہے وہ جس کے گھر کو ہم جا رہے ہیں وہ کوئی بھی، اپنا بھائی ہو، اپنا رشتہ دار ہو، یا کوئی اجنبی ہو، ان آداب کا لحاظ رکھنا بہت ضروری ہے. اللہ نے کہا کہ اے ایمان والو، دوسروں کے گھروں میں اس وقت تک داخل نہ ہونا جب تک کہ اجازت نہ لے لو اور سلام نہ کر لو. دو باتوں کا حکم دیا ہے. پہلی بات سلام، کسی کے بھی گھر جائیں تو پہلے سلام کرنا چاہیے. سلام کرنے کے بعد اجازت لینا چاہیے اندر آنے کی، ادخل، کیا میں آ سکتا ہوں؟ اجازت، ہم گھر پہنچے، ہم نے آواز دی، ہم اجازت مانگ رہے ہیں، ہم سلام کر رہے ہیں، گھر سے جواب نہیں آ رہا ہے. شریعت کہتی ہے کہ تین مرتبے آواز دینا چاہیے، تین مرتبے اجازت لینا چاہیے. اگر تین مرتبے آپ نے آواز دی اور اندر سے کوئی جواب نہیں آیا، واپس ہو جانا چاہیے. وہیں کھڑے رہنا، 10 بار آواز دینا، یہ اخلاق سے گری ہوئی حرکت ہے، اس کی اجازت نہیں ہے. حضرت ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ حضرت عمر کے پاس گئے، آواز دی حضرت عمر کے گھر میں، کوئی جواب نہیں آیا. دوسری مرتبہ آواز دی، جواب نہیں آیا. تین مرتبہ جب جواب نہیں ملا تو حضرت ابو موسیٰ واپس ہو گئے. حضرت عمر دیر سے نکلے، آواز سنے تو تھے، وہ دیر سے نکلے، آ کے دیکھا تو دروازے پہ کوئی نہیں ہے. لوگوں سے پوچھا، ابھی کسی نے آواز دی تھی، کس نے آواز دی تھی؟ بتایا گیا کہ ابو موسیٰ اشعری تھے. حضرت عمر نے کہا بلاؤ ان کو. حضرت ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ بلائے گئے، پوچھا کیوں چلے گئے، آواز دی اور چلے گئے. حضرت ابو موسیٰ نے کہا کہ امیر المومنین، پیارے نبی کا فرمان ہے کسی کے بھی گھر جاؤ تو تین مرتبے اجازت لو، تین مرتبے آواز دو، اور تین مرتبے میں تمہیں جواب نہ ملے تو واپس لوٹ جاؤ.
मैंने इस हदीस के मुताबिक तीन मरतबे आवाज दी, इजाजत चाही, अंदर से कोई जवाब नहीं आया तो मैं वापस हो गया। हजरत उमर को यह हदीस नहीं मालूम थी, अल्लाह अकबर। हजरत उमर ने कहा यह हदीस है अल्लाह के नबी की? कहा कि बिल्कुल। कहा कि किसने सुनी है? हजरत अबू मूसा ने कहा मैंने सुनी है। हजरत उमर ने कहा कोई और गवाह लाओ। कल के दर्स में हमने बताया था इल्म एक ऐसी चीज है कि छोटे लोगों को बसावकात वो बातें मालूम रहती हैं जो बड़े लोगों को मालूम नहीं रहती। छोटे आलिम को कभी ऐसे ऐसा मसला मालूम रहता है जो बड़े आलिम को मालूम नहीं रहता। इल्म तो छोटे को मगरूर नहीं होना चाहिए और बड़े को जलना नहीं चाहिए, हसद नहीं करना चाहिए, इल्म है ये। हजरत अबू मूसा अशरी को एक हदीस मालूम है, हजरत उमर को मालूम नहीं। हजरत उमर कह रहे दलील लेकर आओ कि अल्लाह के नबी ये हदीस पर बताए। हजरत अबू मूसा अशरी रजी अल्लाह दौड़े दौड़े गए, कोई गवाह मिले जो ये कहे कि हाँ मैंने अल्लाह के नबी को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हुए सुना है कि किसी के घर जाओ तो तीन मरतबे आवाज दो, जवाब ना मिले तो लौट। एक जगह सहाबा की एक जमात बैठी थी, वहां जाके हजरत अबू मूसा ने कहा भाई तुम में से किसी ने अल्लाह के नबी की यह हदीस सुनी है? वहां जितने सहाबा थे सब ने कहा हम सब ने सुन रखी है यह हदीस। कहा चले आप में से कोई गवाही दे दे अमीरुल मोमिनीन के पास। तो कहा कि हम में जो सबसे छोटा है वो चलकर गवाही देगा। अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह अन्हु थे, वो गए, उन्होंने जाके हजरत उमर से गवाही दी कि अमीरुल मोमिनीन मैंने भी यह हदीस सुनी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किसी के घर जाओ तो तीन मरतबे आवाज दो, इजाजत लो, अगर जवाब ना मिले तो लौट जाओ। पता चला भाई वहीं खड़े रहकर 10 बार आवाज देना मुनासिब नहीं है। यह भी फरमाया गया, यह तालीम भी दी गई कि जब घर से यह सवाल आता है कौन है तो अपना नाम बताओ, जैद हूं, बकर हूं, अमर हूं, अब्दुल्लाह हूं, अब्दुल, मैं नहीं बोलना चाहिए। हजरत जाबिर कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर गया मैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कौन, मैंने कहा कि मैं। प्यारे नबी ने फिर पूछा कौन, मैंने कहा कि मैं। प्यारे नबी ने कहा ये मैं क्या कह रहे हो, नाम तो बताओ। तब हजरत जाबिर ने कहा कि जाबिर, एक हुक्म ये भी है कि जब किसी के घर जाओ दरवाजे के सीधे नहीं खड़े होना, आवाज दे के जरा हट के खड़े होना, दरवाजे के सीधे खड़े ना। क्यों जानते हो? हो सकता है कि कभी दरवाजा जो खोलने वाली है कोई औरत हो, सामना हो जाएगा। इसलिए अखलाक की तालीम है, अखलाक का तकाजा है कि आवाज देकर थोड़ा हट के खड़े होना। और हजरात अखलाक से बहुत ही गिरी हुई हरकत होगी कि अगर हम किसी के घर के दरवाजे पे खड़े हैं और सुराख से झांकने की कोशिश कर रहे हैं। झांकना, कोई भी सुराख है उससे देखने की कोशिश करना इंतहाई घटिया हरकत है। और आपको मालूम है शरीयत ने कितना सख्त मौकिफ अपनाया है, जो लोग दूसरों के घरों में झांकते हैं दरवाजे से दरीचे से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर कोई आपके दरवाजे से झांक रहा है और आपने कोई चीज लेकर उसकी आंख फोड़ दी तो कोई गलती नहीं की आपने। हजरत अनस रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं मैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के अंदर मौजूद था कि एक शख्स आपके दरवाजे में छोटा सा सुराख था, उस सुराख से झांकने लगा। प्यारे नबी अंदर से देख लिए कि कोई शख्स झांक रहा है। हजरत अनस कहते हैं मैंने देखा कि प्यारे नबी ने हाथ में छुरी ले ली या कैंची नुमा एक चीज ले ली और ताक में लगे थे कि कब वो झांके और कब आप उसकी आंख फोड़ दें। अखलाक से गिरी हुई हरकत है। अंदर घर वाला किस हालत में है, घर है वो किसी भी हालत में रह सकता है, किसी को देखने की कतई इजाजत नहीं है। इसलिए मेरे भाई रास्ता चलते हुए अदब का लिहाज रखो, राह चलते हुए घर के दरीचे खुले हैं देखते हुए जाना, झांकते हुए जाना अच्छी बात नहीं है। नजरें नीची रखो, नजरें बिछाए रखो और सीधे चले जाओ।
फिर अल्लाह ताला ने कहा या अय्युहल लदीना आमनु ला तदखुलू बुयूतन गैर बुयूतिकुम हत्ता तस्तअनिसू व तुसल्लिमू अला अहलिहा ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم। अगर घर के अंदर किसी को ना पाओ तब भी उस वक्त तक दाखिल ना होना जब तक के इजाजत ना मिल जाए। क्या मतलब है? हम गए हैं, आवाज दे रहे हैं, दरवाजा खुला है, मालूम हो रहा है कि कोई है अंदर, मगर जवाब नहीं आ रहा है। अब हम ये समझ करके दरवाजा तो खुला है, चप्पल तो है, लगता है घर के अंदर मौजूद है तो दाखिल हो जाए। शरीयत करे नहीं। فَإِن لَّمْ تَجِدُوا فِيهَا أَحَدًا فَلَا تَدْخُلُوهَا حَتَّى يُؤْذَنَ لَكُمْ। अगर घर के पास जाओ और किसी को ना पाओ, किसी को ना पाओ का मतलब यह है कि घर खुला है और अंदर से जवाब नहीं आ रहा है, दाखिल नहीं होना। दरवाजा खुला हुआ क्यों ना हो, जब तक अंदर से परमिशन ना मिले, इजाजत ना मिले, आप दाखिल नहीं हो सकते। उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा وَإِن قِيلَ لَكُمْ ارْجِعُوا فَارْجِعُوا هُوَ أَزْكَى لَكُمْ। और अगर अंदर से जवाब आता है, आपने इजाजत चाहिए आने की, अंदर से जवाब मिल रहा है, और जवाब यह मिल रहा है कि भाई थोड़ी देर बाद आना, कुरान कह रहा है अगर तुमसे कहा जाता है कि लौट जाओ, लौट जाओ, वहीं खड़े रहना, नहीं खाली दो मिनट के वास्ते, एक मिनट के वास्ते, हर घर पता नहीं घर वाला किस हालत में है, वो इस वक्त आपके सामने आने की पोजीशन में है या नहीं मालूम नहीं, घर है वो। इस वजह से कुरान कहता है, सब बहुत आला अखलाकी तालीमात हैं सब। अगर अंदर से जवाब ये आता है कि वापस चले जाओ, बाद में आना, जरा भी बुरा नहीं समझना, वापस चले जाओ, बाद में आओ। कुरान ने कहा वो इनकीला लखुम और जियो फर्जियो हुआ उसका लखुम, तुमसे कहा जाता है कि लौट जाओ तो लौट जाओ, ये अखलाक का तकाजा है और यही अखलाकी पाकिजगी है। ये सब बहुत अजीम तालीमात है मेरे भाई, इनका लिहाज रखना चाहिए। और जैसे दूसरों के घरों को जाते हुए इन तालीमात का लिहाज रखना है तो याद रखिए फोन करते हुए भी इन तालीमात का लिहाज रखना। जैसे अल्लाह ने कहा तीन मरतबे आवाज दो, इजाजत लो, जवाब नहीं मिले तो लौट जाओ। किसी को आपने फोन करना है, आपने किसी को कॉल किया है, ज्यादा से ज्यादा तीन मरतबे करो। आपने कॉल किया, पूरी रिंग हुई, कॉल रिसीव नहीं हुआ, ठीक, इजाजत है, दूसरी बार करो। पूरी रिंग हुई, कॉल रिसीव नहीं हुआ, ठीक, इजाजत है, तीसरी बार करो। तीन बार आपने कॉल कर दिया, पूरी रिंग हुई, कॉल रिसीव नहीं हुआ, चौथी बार, पांचवी बार, छठी बार, नहीं, बिल्कुल नहीं। पता नहीं सामने वाले की क्या मजबूरी है, फोन उसके हाथ में है कि नहीं, उसके पास है कि नहीं, या है तो फोन रिसीव करने की पोजीशन में है कि नहीं, मसरूफियात रहेंगी, किसी काम में मशगूल रहेगा, जिम्मेदारियां रहेंगी। गलत है कि हम फोन पे फोन किए जा रहे हैं, कॉल पे कॉल किए जा रहे हैं, जैसे कसम खा रखी हो कि जब तक उठाओगे नहीं करते रहेंगे, गलत है। लोग छोटी छोटी बातें होती हैं लेकिन समझते नहीं है। आप यकीन कीजिए, हम एक मरतबे पढ़ा रहे थे क्लास में, एक कॉल आई, हमने रिसीव नहीं किया, दूसरी बार आई, रिसीव नहीं किया। आप यकीन करेंगे अगर मैं ये कहूं कि कितने मरतबे कॉल है, 60 मरतबे आई, 60 मरतबे। क्लास से बाहर आके मैंने कॉल किया फौरन, 60 मरतबे कॉल आने का मतलब कोई बहुत बड़ी बात है। बात क्या, बस कोई छोटा सा मसला पूछ रहे अल्लाह के बंदे को। गलत है सब। अगर कॉल रिसीव नहीं होता है, बुरा भी नहीं मानना, बदगुमान में ही होना, शैतान बदगुमानी डाल देता, हां जानबूझकर मेरा नंबर देख के रिसीव नहीं किया। हुस्ने जन रखो, नेक गुमान करो कि शायद मसरूफ थे, मशगूल थे,
कोई काम है, इस वजह से कॉल रिसीव नहीं हुआ है। ये फोन को लेकर बहुत सारी बदगुमानियां, गलत फहमियां शैतान पैदा करता है। तो मोहतरम भाइयों, सूरतुन नूर में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसी बड़ी अजीम अखलाकी तालीमात दी हैं, मुआशरती तालीमात दी हैं, जिन तालीमात का लिहाज रखने से मुआशरा अखलाकी अमराज से, अखलाकी बुराइयों से और उलझनों से पाक होगा। और अगर इन तालीमात का हम लिहाज ना रखें तो बसा औकात हमें और बसा औकात घर वाले को बड़ी रुसवाई और शर्मिंदगी का सामना करना पड़ेगा किताब व सुन्नत की इन तालीमात का लिहाज न रखने की वजह से। दुआ है रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबारक व तआला कहने वाले को, सुनने वालों को आदाबुल इस्तेज़ान यानी इजाज़त लेने की जो आदाब जिक्र किए गए हैं उनकी पाबंदी करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।